Good morning dear students. Today we are going to learn sound of vowel I. इससे पहले वाली क्लास में हमने sound of vowel A and sound of vowel E को हमने अच्छे से लर्न किया एंड रीड किया. आज हम पढ़ेंगे sound of vowel I. यहाँ पर मैंने कुछ स्पेलिंग लिखी हुई है जिसमें हमने I का यूज़ किया हुआ है. मैं आप लोगों को उसको पढ़ के दिखाती हूँ. देखो ये क्या है? P-I-N पिन, P-I-N पिन, T-I-N टिन, T-I-N टिन. आई को हम कैसे पढ़ेंगे? ई. कैसे पढ़ेंगे? ई. K-I-D किड, K-I-D किड. Z-I-P जिप, Z-I-P जिप. L-I-P लिप, L-I-P लिप. K-I-N-G किंग, K-I-N-G किंग. F-I-S-H फिश, F-I-S-H फिश. S-H-I-P शिप, S-H-I-P शिप. S-I-T सिट, S-I-T सिट. D-I-D डिड, D-I-D डिड. इसको मैं आपको एक बार और पढ़ के दिखाती हूँ. आप लोग मेरे साथ बोलना. P-I-N पिन, T-I-N टिन, K-I-D किड, Z-I-P जिप, L-I-P लिप, K-I-N-G किंग, F-I-S-H फिश, S-H-I-P शिप, S-I-T सिड, D-I-D डिड. आया बच्चे समझ में? अब हम इसी के अकॉर्डिंग फिलर्स देखते हैं. कंप्लीट द वर्ड्स यूजिंग द वॉवल आई. यहाँ पर देखो पिक्चर्स बनी हुई है, उनके सामने उसकी स्पेलिंग लिखी हुई है जिसमें आई लेटर मिसिंग है. हमको उसमें आई लेटर को फिल करके वर्ड्स को कंप्लीट करना है. ओके बच्चों, आगे देखते हैं. शिप क्या है? शिप. शिप की स्पेलिंग क्या होती है? S-H-I-P शिप, S-H-P. इसमें क्या मिसिंग है? आई. तो हम इसमें क्या फिल करेंगे? आई. स्पेलिंग क्या हुई? S-H-I-P शिप. ये क्या है बच्चों? फिश. क्या है? फिश. फिश की स्पेलिंग क्या होती है? F-I-S-H फिश. ये क्या लिखा हुआ है? F-H-S-H. यहाँ पर आई किस है तो हम इसमें आई को फिल करेंगे. आई. F-I-S-H फिश, F-I-S-H फिश. ये क्या है बच्चों? सिक्स. क्या है? सिक्स. सिक्स की स्पेलिंग क्या होती है? S-I-X सिक्स. एस लिखा हुआ है, डैश एक्स. इसमें हम क्या फिल करेंगे? आई. S-I-X सिक्स. क्या है ये? काइट. काइट की स्पेलिंग क्या होती है बच्चों? K-I-T-E काइट. K डैश T-E. इसमें हमको क्या फिल करना है? आई. स्पेलिंग हमारी कंप्लीट हुई. K-I-T-E काइट. ये क्या है बच्चों? लिप. क्या है? लिप. लिप की स्पेलिंग क्या होती है? L-I-P लिप, L-P. इसमें आई कैसे तो हमने आई को फिल कर दिया. हमारी कंप्लीट स्पेलिंग हुई L-I-P लिप. ये क्या है बच्चों? जिप. क्या है? जिप. जिप की स्पेलिंग क्या होती है? Z-I-P जिप, Z-P. इसमें क्या मिसिंग है? आई. हम इसमें आई को फिल कर देंगे. हमारी स्पेलिंग बन गई Z-I-P जिप. कंप्लीट हुई स्पेलिंग. एक बार और पढ़ के दिखाती हूँ आप लोगों को. ये क्या? ये किसकी पिक्चर है बच्चों? शिप की. S-H-I-P शिप, F-I-S-H फिश, S-I-X सिक्स, K-I-T-E काइट, L-I-P लिप, Z-I-P जिप. आया बच्चों समझ में? आज हमने क्या पढ़ा? साउंड ऑफ वॉवल आई. ए का साउंड क्या होता है? अ. ई का साउंड क्या होता है? ए. और आई का साउंड क्या होता है? ई. आया बच्चों समझ में? आज हमने पढ़ा है साउंड ऑफ वॉवल आई. देखिए कंप्लीट द वर्ड यूजिंग द वॉवल आई. इसको हमने अच्छे से कंप्लीट कर लिया है. अब आप लोग आए आप अपनी इंग्लिश की सी डब्ल्यू की कॉपी
हैंड राइटिंग में राइट डाउन करना है और अच्छे से लर्न करना है। ओके बच्चों, इस